चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बगल में बनने वाले इस बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लैपटॉप में रैम अपग्रेड का वीडियो लेके आया हूं। ये 4 GB की रैम है जो कि मैंने अमेज़न से मंगाई है। सबसे पहले मैं आपको इसका बिल दिखा देता हूँ ताकि आप लोगों को इसकी सही कीमत मान चल जाए। सही कीमत क्या, ये मैंने ग्रेट इंजल फेस्टिवल सेल मिली है तो इसमें मुझे 200-300 रुपये छूट मिली है। तो आप लोग देख सकते हैं कि मुझे 2300 की पड़ी है। वैसे नॉर्मली आपको 2500 की मिल जाएगी और इसको बाय करने की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप लोग वहाँ पे जाके इसे खरीद सकते हैं। इसकी रेटिंग भी काफ़ी अच्छी है, इसका प्राइस भी काफ़ी अच्छा है और रैम भी काफ़ी अच्छी है। इसमें लाइफ टाइम क्वालिटी वारंटी मिलती है, ऐसा कि इसमें लिखा हुआ है। तो सबसे पहले मैं रैम को निकाल लेता हूँ पैकेट से। ये रही रैम ट्रांसकैन कंपनी की, आप लोग देख सकते हैं। ये लैपटॉप की DDR3L 4GB 16 मेगाहर्ट्ज़ फ्रिक्वेंसी वाली रैम है और इसमें हमें लाइफ टाइम की वारंटी मिलती है। और इसमें जो इसकी MRP लिखी हुई है वो 4000 रुपये इसकी MRP है। तो इस हिसाब से देखा जाए मुझे काफ़ी सही रेट में रैम मिल गई है। तो अभी हम लोग क्या करने वाले हैं, इसे लैपटॉप में लगाएंगे और उससे पहले मैं आपको दिखाऊंगा जब रैम लैपटॉप में नहीं लगी है तो लैपटॉप का क्या परफॉर्मेंस रहा है और लैपटॉप में रैम लगाने के बाद लैपटॉप का क्या परफॉर्मेंस रहा है। तो दोस्तों अभी आप लोग जो वीडियो देख रहे हैं इस समय लैपटॉप में केवल 4 GB की रैम लगी हुई है, कोई एक्स्ट्रा रैम नहीं मैंने ऐड करी है। और आप लोग देख सकते हैं इस समय मैं फिल्मोरा में एडिटिंग कर रहा हूँ और इस समय क्या लैपटॉप की पोजीशन है ये आप लोग देख सकते हैं। CPU कितना यूज हो रहा है और इसमें अभी 4 GB की रैम पड़ी हुई है और 4 GB की रैम में लगभग 92 से 96% रैम यूज हो रही है, जिसकी वजह से अगर कोई एक्स्ट्रा ऐप ओपन करता हूँ जैसे कि गूगल क्रोम या फिर ओपेरा या फिर फायरफॉक्स, मैं कुछ भी ओपन करता हूँ तो लैपटॉप थोड़ा सा हैंग कर जाता है। और मैंने जब स्क्रीन रिकॉर्डर ओपन किया था तो लैपटॉप काफ़ी ज़्यादा हैंग कर गया था। तो अभी मैं अगला स्टेप में जाता हूँ और रैम को लगाता हूँ। तो रैम को लगाने के लिए क्या करना होगा, आपको अपने लैपटॉप को ओपन कर लेना होगा नीचे से और उसके बाद कुछ इस तरीके से। मुझे कुछ दिक्कत हुई थी जब मैंने देखा कि दोनों स्लॉट की डिज़ाइन अलग अलग है, इसलिए मैं शुरुआत में आधे घंटे तक रैम नहीं लगा पाया, लेकिन फाइनली लास्ट में मैंने रैम लगा ली कुछ इस तरीके से। 65 डिग्री एंगल पे इसे रखिए और अंदर दबा दीजिए, रैम लग जाएगी आराम से इस तरीके से। तो दोस्तों मैं आपको थोड़ा सा लैपटॉप का अंदर का व्यू दिखा देता हूँ कि पास से देखने में किस तरीके से रैम लगी है। आप लोग देख सकते हैं हल्का 65 डिग्री एंगल पे रैम को रखिए और दबा दीजिए, आपकी रैम आराम से लग जाएगी। उसके बाद लैपटॉप को वापस पैक कर दीजिए। दोस्तों इस समय लैपटॉप में 8 GB की रैम लगी हुई है, मतलब 4 GB पहले की और 4 GB जो मैंने बाद की लगाई है। इस समय लैपटॉप में टोटल 8 GB रैम लगी हुई है और मैंने सारे के सारे सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन जो भी कहें ओपन कर रखे हैं। गूगल क्रोम, ओपेरा, फायरफॉक्स, ऊपर से स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी चल रही है और आप एडिटिंग भी चल रही है फिल्मोरा ऐप में, फिल्मोरा सॉफ्टवेयर में। तो आप लोग देख सकते हैं इस समय परफॉर्मेंस कंप्यूटर का कितनी रैम यूज हो रही है, लगभग 62%। 8 GB में से 5 GB तक की रैम यूज हो रही है और लैपटॉप में काफ़ी नोटिसेबल डिफरेंस आया है। थोड़ा सा मैंने ज़्यादा सॉफ्टवेयर ओपन किया, कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ रहा है। हैंग भी थोड़ा पहले से कम कर रहा है, लेकिन हाँ लैपटॉप फास्ट नहीं हुआ है पहले के मुकाबले। लैपटॉप चल वैसे ही रहा है, बस ये है कि जो मैं पहले से ज़्यादा ऐप ओपन कर पा रहा हूँ इस समय। तो दोस्तों आई होप आपको इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा इंफॉर्मेशन मिल गई होगी कि लैपटॉप में रैम ऐड करने के बाद क्या इफेक्ट पड़ता है। तो आई होप दोस्तों आपको इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा इंफॉर्मेशन मिल गई होगी कि लैपटॉप में रैम कैसे ऐड करते हैं और रैम ऐड करने के बाद लैपटॉप में क्या फ़र्क पड़ता है और उसके परफॉर्मेंस में क्या फ़र्क देखने को मिलता है। तो दोस्तों अगर आपको इस वीडियो से ज़्यादा सी भी हेल्प मिली हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलते रहेंगे। और अगर आपका कोई दोस्त लैपटॉप में रैम अपग्रेड करने की सोच रहा है तो आप उसको ये वीडियो शेयर कर सकते हैं। और आपका इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल या सुझाव हो तो कमेंट करना मत भूलिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद बगल में बनने वाले बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग।